right time to refresh ourselves on that subject of pain management, which is really getting important in old age. Dr. Maheshwari. I am Dr. Aditya Maheshwar. I am a pain physician. How many of you know that there is a separate department of pain medicine? Yes, we know. Most of the people in general population does not know about the department of pain and palliative medicine. Pain is the most common symptom for which a patient visited the hospital. It comprises approximately 66 to 70% of the case that visits the hospital. And pain, it's been there from the start of the mankind. What is pain? Pain is whatever the experiencing person says it is and whenever he says it does. Okay? So when a patient is saying that he or she has pain or he is suffering from pain, that means he and she has pain. See, there are various measuring devices for different type of things. Like we have thermometer for measuring temperature. But for measuring pain, we do not have any particular devices. There has been a study going on to, you know, identify some measurement device for the pain. Now, this is Dame Cicely Saunders. She is the founder of palliative medicine. How many of you know the word palliative or palliation? Very well. Do we heard it last time from... Okay. Do you know the meaning of the word? I don't think anybody knows the meaning. Literally, meaning is not known. Okay. So, palliative care is defined from a term palia. Palia means cloak. Cloak means aapko pata hoga chhabla sa aata hai jo hum pehante hain. Okay, so it's form a layer of care. It provides an extra layer of care for the patient who are suffering from end stage disease like cancer, end stage renal disease, end stage heart disease or liver disease, or even during the natural course of disease, that is during our later stage of life. Okay, so now there is a new concept of total pain. Okay, so pain does not affect us only physically, it also affects us psychologically, spiritually, and as well as socially. Okay, for example, if the patient is having pain for a long time, you know, the pain itself is a disease now. Chronic pain itself is a disease, it's not just a symptom, it itself is a disease. So, how does it affect? If somebody has pain, जैसे किसको patient है बहुत समय से उसको pain हो रहा है, beat anything. For example, आपको low back pain बहुत time से हो रहा है. So ये क्या करेगा? ये तो pain है ही हमको because of the symptom that we have or any pathology in the lower back. It also affect to perform some activity. हम कुछ उठा नहीं पाएंगे भारी. हम चलने से करेंगे. So it will cause us, you know, anxiety and fear of performing something. So it also affects us psychologically. Then also, if it affects us spiritually as well, कि मुझे ये pain क्यों हो रहा है? है ना? मैंने तो अपनी जिंदगी अच्छे से दी है, कुछ अच्छा नहीं किया, तो मुझे ही ये pain हो रहा है. Why me? And then there will be loss of faith. ठीक है? तो ये सब भी होता है. And also anger to the gods or the deity that we follow, कि ये मेरे साथ ही क्यों हो रहा है? And also there is also a social concern that if somebody has a pain for a long time, he or she will not be able to perform his activity, or there will be loss of productivity from his side or her side, and ultimately there can be a job loss, there can be financial burden to him. So this all aspect is covered in total pain. Okay, so all the aspect we cannot treat the pain. So physical pain and its impact on us psychologically, spiritually, as well as socially, we have to deal with them. Okay, and also pain is the fifth vital sign. Nowadays, whenever our nursing staff take rounds, they also ask for the pain score as well. Okay, so jaise patient ke paas gaya, unka temperature, blood pressure, heart rate, as well as respiratory rate, ye sab unhone kaam kiya. इसके अलावा नाउ इट इज मैंडेटरी इन आवर हॉस्पिटल टू आस्क फॉर पेन स्कोर. सो हाउ डू वी आस्क फॉर पेन स्कोर? ऑन ए स्केल ऑफ 0 to 10, इन विच 0 इज नो पेन एंड 10 इज वर्स्ट इमेजिनेबल पेन, यू हैव टू स्कोर योर पेन. ओके, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू नो दैट पेन स्कोर एंड आवर ट्रीटमेंट डिपेंड्स ऑन दैट ओनली. मोस्ट ऑफ द टाइम व्हेन वी डील विद द पेशेंट विद पेन, we just want to know the pathology of pain, what is the cause of pain. But
sometimes that there is no pathology. And the definition itself says that pain can occur because of actual tissue damage as well as potential tissue damage. Okay, so even if there is no tissue damage, we can also have pain. Okay, do you know anything like fibromyalgia? Fibromyalgia is a disease in which even if we get investigated, there will be negative reports in all the things, as well as on examination there will not be any finding. In spite of that, patient has severe pain. Okay, so it is not necessary to have any pathology or tissue damage to have pain. Now there is a term nociception. See, हम pain कैसे perceive करते हैं? Nociception means nausea is painful. Okay, painful or stressful stimulus. कोई भी हमारी body में stimulus आया, it will be converted into electrical activity. और वो nerve से travel होके हमारे spinal cord से travel होके brain में perceive होता है. And then our brain transmits the signal कि उसके साथ उस stimulus के साथ क्या करना है. इसका एक simple सा example है. छोटे बच्चे जो रहते हैं या फिर कोई भी एनिमल भी होते हैं, दे गो टू अ प्लेस, अगर वहां पे कुछ गर्म या ठंडा ऑब्जेक्ट है, इफ दे टच इट दे विल रिफ्लेक्सली विथड्रॉ. सो जो एक्यूट पेन होते हैं, दे हैव अ वेरी गुड यू नो प्रोटेक्टिव वैल्यू इन आवर बॉडी दैट इवन वी टच द हॉट ऑब्जेक्ट वी हैव टू विथड्रॉ इट. सो एक्यूट पेन के लिए हमारे बॉडी में ये इंपॉर्टेंट है कि देयर इज अ प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म. बट फॉर क्रॉनिक पेन, अगर ये स्टिमुलस बार बार उसको मिलते रहेगा, तो यू विल नॉट बी एबल टू विथड्रॉ. एंड इसी कारण हमारे ब्रेन में भी चेंजेस होते हैं, ब्रेन मैपिंग में भी चेंजेस होते हैं, जिसके कारण ये क्रॉनिक पेन और इंक्रीज होता है. एंड पेन इंक्रीज हो रहा है, इसी कारण और उसको फियर होगा, और डिप्रेशन होगा, एंड और एंजाइटी होगा. एंजाइटी से फिर पेन बढ़ेगा, पेन से फिर एंजाइटी बढ़. सो दिस फॉर्म अ विशियस साइकिल. और हम पेन मैनेजमेंट में इसी विशियस साइकिल को ब्रेक करते हैं. एंड फॉर फैमिली रिलेटेड इशू, we have to improve the function of family. Okay, there is a special column in our initial assessment pain form in which we also have an interview or a chat with the family members. Bina patient ke bhi hum unse baat karte hain, unse perspective poochte hain ki ye kaise aapko impact kar rahi hai. Secondly, it also reduces the help of adequate pain relief is a human right. Do you know about that? Mm-hmm. There was a declaration in Montreal in 1984, I guess, जिसमें पेशेंट ने बोला गया था कि हेल्थ केयर स्पेशली फॉर पेन हेल्थ केयर द एसेसिबिलिटी एज वेल एज एडिक्वेट मैनेजमेंट ऑफ पेन इज अ ह्यूमन बेसिक ह्यूमन राइट. वी ऑल नो फॉर मेडिसिन पर्पज दैट प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर. ठीक है. एंड इन आई थिंक अबाउट more than age of 60 years, we have a lot of pain patients. Okay, be it low back pain, shoulder pain. See, how many of you believe age is just a number? I think all of you believe age is just a number. Yeah, I do also believe that age is just a number. Okay, how we feel is our real age, but we have to know that degeneration happens. Yes. Be it in our eyesight, our hearing, our joints, degeneration is gradually happening. Why is happening? Because we have worked a lot. Okay, we have put our joints as well as our eyesight, our hearing to a stress. So, this kind of degeneration. Okay, and it is a natural course. It is a natural course, and we have to accept it. Okay? Although what we feel is our age, but we have to accept that degeneration is a natural course. But how to reduce degeneration? Degeneration, very good question. So, five things. First is exercise. No, first, but even after exercise. Even after exercise? Yes. Yeah. We cannot, decrease the degeneration, but we can delay it. See, in my case, what happened? See, I have been very active throughout my life. Doing exercise one or the other all the time. Yeah. But despite that, there are some changes in my heart. AF, it is called AF, atrial fibrillation. Yeah. I don't know how it happened and how it ended. I mean, exercise doesn't give any effect on this. Yeah. So, I can understand. See, you have been very active. Yeah. AF is a disease of heart which affects our rhythm.
Exactly. No, so, no, but the reason told to me was that there are some tissues have grown. Tissues have grown, growth of tissues. Tissue have growth and they work as an ectopic. You know, what is ectopic? Ectopic means extra current. Because yeah, exactly. So, heart, you know, fatwarana shuru, that is atrial fibrillation. So, I think for that you have to consult a good cardiologist. No, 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 no. My question, that I'm already doing. I am. Why is it happen? Why do you say tissue grow? See, even after being active throughout my life, I have been active sportsman. Even now, I don't mean miss any exercise. But I don't know what I can do here. माई क्वेश्चन इज दैट ऑफ कोर्स एवरीबडी नो द डिजनरेशन इज बाउंड टू हैपन बट वी हैव टू प्रिवेंट Yeah, exactly. We cannot prevent it. Slow it down. No, we cannot prevent it, but we can only delay. Slow it down. Yeah. And we can prevent pain because of degeneration. Right. We cannot avoid it. We cannot avoid it. As I tell, ki age is just a number, but degeneration is a natural course. Yes. We can delay it, but we cannot avoid it. Slow it down. Slow it down and avoid the pain because of this degeneration. But how you can explain with the meditation? Meditation? Yeah. Why I'm asking this question? There have been saints and gurus. Yeah. No, with their power of meditation, they just don't feel pain. They don't feel pain. Yes. See, I told you that the concept of total pain. And I also told you what is the working of our pain pathway. Wherever is our pain, we always feel it in our brain. Okay? Everything is related in we feel it, the perception point of our body is brain. Okay, if we can control it, there is a frontal lobe in our brain, and also the pain is the pain center in our brain is just prefrontal, just back to that frontal area. Okay, if we are calming our body down and we are concentrating on only one thing, like for example in meditation we concentrate in our breathing. Okay, so what happens, there are some chemicals during meditation like dopamine and all, dopamine, serotonin, which also play a very important role during pain. Okay, during perception of pain, dopamine and serotonin also play that they release endogenous opioids. Okay, but you call it a happy hormone, happy healing hormone. Happy hormone helps in releasing endogenous opioids. Exactly. Okay, and this endogenous opioid will decrease your pain. Okay, for example, severe pain, we take fentanyl or morphine. Right. Okay, these are external opioids. Similarly, there is endorphin, enkephalin, and dicaprin. These are the endogenous opioids. And during meditation, the amount of it increases. Okay, so we do not have to take any pain medication from outside. No, but the body is, will it stop the root cause of the pain? No. Sadhguru. He had a brain stroke. Yes. Yeah. During meditation. Very valid question. How it happened? Yes. See, I have been doing exercise, but still I have pain. Stroke का कारण दो चीज होते हैं, injury because of ischemic, मतलब brain में blood नहीं पहुंच रहा, और hemorrhage की brain की नसें फट जाती है जिससे ब्लीडिंग हो जाता है. दीज आर द टू कॉज ऑफ स्ट्रोक. ठीक है. एंड मेडिटेशन से ब्लड फ्लो डेफिनेटली इंक्रीज होता है हमारा. ठीक है. एंड इसके साथ साथ और भी दूसरे फीचर्स हमारे लिए इम्पोर्टेंट होते हैं, जैसे कि यू नो टेम्परेचर ऑल्सो प्लेज द इम्पोर्टेंट रोल. यू नो उनका सवाल. हाँ हाँ, उन्हीं का सदगुरु वाला. सदगुरु जी जो पूरे वर्ल्ड को बता रहे थे, सारी दुनिया में भाषण दे रहे थे, सारी यूनिवर्सिटियों में बता रहे थे कि उनको कैसे स्टोरी है, वो नाच नाच के दिखाते थे, पूरा वर्ल्ड जो है उनके डांस को देखता था. सी, उनको ब्रेन स्ट्रोक हो गया. मेडिटेशन के तो फादर थे ही थे. आज मेडिटेशन से you can't say that he was the father of the meditation. See, you don't know what is there inside. You cannot prevent degeneration. He has already. Yes. Yes. वो सदगुरु अगर मेडिटेशन नहीं कर रहे होते तो भी उनको होता. ये समझ लीजिए. स्ट्रोक के कारण भी बहुत होते हैं. बहुत सारे आप स्ट्रोक के पेशेंट देखेंगे कि उनको सुबह सुबह 4 बजे स्ट्रोक आते हैं, ठंड के टाइम में, मॉर्निंग में ज्यादा आते हैं. ठीक है. टेम्परेचर प्लेज ऑल्सो अ रोल.
प्लस जैसे उन्होंने पूछा कि व्हाई डिड दिस हैपन, सिमिलरली डीजनरेशन, डीजनरेशन हमारे जॉइंट्स में नहीं होता, हमारे ब्लड वेसल्स में भी होता है, ब्लड वेसल की थिकनिंग में भी होता है. क्या होता है कि जब हम ज्यादा ऑयली या ज्यादा चिकना खाना खाते हैं तो हमारी ब्लड वेसल की तीन लेयर होती है ट्यूनिकास, ठीक है, जो एक पाइप समझ लीजिए, तीन उसकी लेयर हो गई, तो पाइप के नीचे ही हमारा कोलेस्ट्रॉल और जो ना वो जम हो जाता है, जिसके कारण हमारी चिकनाई कम हो जाती है, उसके कारण हमारी ब्लड फ्लो कम हो जाती है. एंड ड्यूरिंग मॉर्निंग टाइम्स क्या होता है कि अचानक से वो फूलती है और ब्लड फ्लो बढ़ता है एंड स्ट्रोक आ जाता है. तो ये डिजनरेशन तो हो ही रहा था हमारे को खाने. एक्चुअली फाइव चीज इंपॉर्टेंट होती है हमको फॉर इम्पोर्टेंट इज कि जैसे हम पेशेंट का पेन मैनेज कर रहे हैं ना, तो फाइव थिंग्स हम उनको बताते हैं. सबसे पहले प्रिवेंशन, ठीक है, प्रिवेंशन कैसे करना है. सेकेंड एक्सरसाइज, एक्सरसाइज इंपॉर्टेंट. थर्ड मेडिकेशन, थर्ड हमारा थर्ड स्टेप ऑफ मैनेजमेंट इज मेडिकेशन. फोर्थ इज मिनिमली इन्वेजिव पेन एंड स्पाइन इंटरवेंशन, मिप्सी बोलते हैं, या पेन इंजेक्शंस नॉर्मल लेंथ. एंड फिफ्थ इज सर्जरी, इफ अगर पेशेंट का पेन रिलीफ नहीं हो रहा है एंड अगर उसके सर्जरी से पेन रिलीफ होगा देन द फिफ्थ थिंग इज सर्जरी. तो ये पांचों से हम करेंगे तभी हमारा डीजनरेशन डील होता है. प्रिवेंशन, वेरी गुड क्वेश्चन, अभी मैं उसी में ही आ रहा हूँ. प्रिवेंशन कैसे कर सकते हैं हम, सी हमारी जो डेली एक्टिविटी है उसमें थोड़ा सा बदलाव करके कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल बैठना, उठना, लेटना, तीन चीज अभी हमारी जो स्थिति है जिस एज से हम गुजर रहे हैं इसमें ये तीन चीज इंपॉर्टेंट रहती है और ये शुरू से ही शुरू हो जाना चाहिए. आजकल के बच्चे लोग हैं कि वो बाहर जाके खेलते नहीं है, व्हाट वी डिड, हम तो बाहर जाके खेलते थे, हमारी बॉडी अजाइज हो जाती थी. बट अभी ज्यादा पेशेंट के पास मतलब जो बच्चे हैं या अपकमिंग जनरेशन है उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है प्रिवेंशन. तो मैं इसके अर्गोनॉमिक्स इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर दिस, ठीक है, आपकी आंसर है कि व्हाट इज अर्गोनॉमिक्स. अर्गोनॉमिक्स इज टू परफॉर्म अवर डेली एक्टिविटी इन अ करेक्ट पोस्चर, इन अ करेक्ट वे, ठीक है. Very important. So it is derived from two words, that is argon means work and nomoi means natural law, in which we try to fit the job to the worker. Okay, so सबसे important कि हमें खड़े कैसे होना है, ठीक है. So हमें सबसे पहले important ये होता है कि whenever we try to stand, we always try to put our weight alternatively in both legs. ठीक है, अगर ज्यादा लंबा खड़ा होना है किसी को तो एक ही पैर में हमको वजन नहीं डालना है, इसको हमेशा ट्रांसफर करते रहना है. सेकंड कि जब भी हम स्ट्रेट खड़ा हो तो हमारा जो ये स्मॉल ऑफ द बैक दिस करस्पॉन्ड्स टू द बेल्ट एरिया, ये जो होता है ना ये स्ट्रेट होना चाहिए, ठीक है. थर्ड आवर स्टमक शुड बी पुल्ड इन दिस. एंड फोर्थ एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज आवर शोल्डर, इट शुड नॉट बी ड्रूप्ड लाइक दिस, it should be at the level of our ear. Okay, so these are the four important step for standing in ergonomically correct posture. Small of the back should be straight, abdomen should be pulled in, and shoulder should be at the level of our ear. Okay, ये हो गया standing के लिए. Second, during sitting, how do we have to sit? Okay, first of all कि सबको ना एक ergonomically well सूटेड चेयर पे ही बैठना चाहिए. ओके, अगर नहीं भी अवेलेबल है तो हमें क्या करना चाहिए, इफ वी आर सिटिंग, ओके, सो अगर चेयर होगी तो इट शुड योर बैक शुड बी वेल सपोर्टेड, ऑल ऑफ योर बैक, बी इट अपर नेक एरिया, ओके, अपर बैक, मिड बैक, लोअर बैक, दैट्स हाउ इट क्लासिफाई द बैक एरिया. तो ये पूरा सपोर्ट होना चाहिए. अगर ये सपोर्टेड नहीं है तो एटलीस्ट आपका लंबर एरिया ये सपोर्टेड होना चाहिए. ओके, एंड थर्ड वी हैव टू बी सिट, जो हमारा लंबा सपोर्टेड है ये फुल टाइम सपोर्ट होना चाहिए. एंड वी डू नॉट हैव टू सिट इन अ स्लाउज पोजिशन, आगे बढ़ के नहीं बैठना चाहिए. इससे क्या होता है कि हमारी स्पाइन में, खासकर लोअर स्पाइन में जहाँ डिस्क बल के चांसेस ज्यादा होते हैं, वहां पर ज्यादा प्रेशर पड़ता है. सेकेंड द डिस्टेंस बिटवीन दिस द पोस्टीरियर रेस्पेक्ट ऑफ योर नी एंड एंटीरियर जो आपके चेयर का आने का एज होता है उसके बीच में एक दो फिंगर का गैप होना चाहिए. जैसे यहाँ पे सर बैठे हैं, ठीक है, जिस तो ये होना चाहिए हमारा, ठीक है, ये बहुत जरूरी है. क्रॉस लेग नहीं बैठना है, क्रॉस लेग हमको ज्यादा देर तक नहीं बैठना, इससे ब्लड ग्रोथ अफेक्ट होता है पैर का, क्योंकि यहाँ पर हमारी ऑपरेटिव वेसल्स होते हैं,
ठीक है, ये हो गया। एंड फोर्थ ड्यूरिंग सिटिंग के हमारा पोस्चर क्या होना चाहिए, अगर हम कोई लैपटॉप में काम भी कर रहे हैं तो उसमें क्या होना चाहिए कि हमारा जो शोल्डर है रिलैक्स होना चाहिए, एंगल बिटवीन आर्म एंड फोर आर्म शुड बी 90 डिग्री। एंड यहाँ रिस्ट में कोई भी एंगल एसेंगुलेशन नहीं होना चाहिए, इट शुड बी स्ट्रेट। ये तीन चीज इंपॉर्टेंट है अबाउट अपर लिम पोजिशन इन करेक्ट एर्गोनॉमिक वे। ठीक है, तो बैठने के लिए भी आपका तरीका ये हो गया, लंबर शुड बी सपोर्टेड, देयर शुड बी अ डिस्टेंस बिटवीन डिस्टेंस ऑफ 1 to 2 फिंगर बिटवीन पोस्टीरियर एस्पेक्ट ऑफ नी एंड एज ऑफ चेयर। थर्ड, डू नॉट सिट इन अ क्रॉस लेग पोजिशन। फोर्थ, द पोजिशन ऑफ आर्म ड्यूरिंग सिटिंग शुड बी एंगल बिटवीन आर्म एंड फोरआर्म 90 डिग्री, शोल्डर शुड बी रिलैक्स्ड एंड देयर शुड नॉट बी एनी एंगल बिटवीन योर रिस्ट एंड योर फोरआर्म। ओके, हमेशा चल भी रहे हैं खड़े भी हैं तो ये 50-10 का रेशियो होना चाहिए। बहुत से हमारे मेरे जो पेशेंट आते हैं दे वर्क इन जिनका स्क्रीन टाइम ज्यादा है, प्रोलॉन्ग सिटिंग जॉब है, उनमें हम यही बताते हैं कि इफ यू आर सिटिंग फॉर लॉन्ग ड्यूरेशन फॉलो अ 50-10 रेशियो। इन विद 50 अगर 50 मिनट्स आप बैठे हैं तो 10 मिनट्स का वॉक करिए या 10 मिनट्स खड़े रहिए, या अगर किसी का कंसोल स्टैंडिंग वाला है, स्टैंडिंग कंसोल आर ऑल्सो देयर, अगर वो स्टैंडिंग होकर काम कर रहे हैं तो उनको भी हम यही बताते हैं कि अगर आप 50 मिनट्स खड़े रह रहे हैं तो 10 मिनट बैठ जाइए। तो 50-10 रेशियो इज इम्पोर्टेंट। प्रोलॉन्ग पोस्चर किसी भी कंडीशन में हमें एक्वायर नहीं करनी चाहिए मोस्ट ऑफ द टाइम। व्हाई आर वी टॉकिंग अबाउट एर्गोनॉमिक्स, सी रिपीटेशन ऑफ मूवमेंट, हमारे जॉब में बहुत सारी चीज होती है जिसमें हमको रिपीटेशन चाहिए होती है। सेकेंड, कॉन्टेक्स्ट स्ट्रेस, जैसे मैंने एक एग्जाम्पल दिया आपको, रिस्ट के नीचे भी आपको एक सपोर्ट रखना चाहिए एंड यहाँ भी थोड़ा सा गैप होना चाहिए, दिस इज बिकॉज ऑफ कॉन्टेक्स्ट स्ट्रेस। एंड थर्ड इज ऑकवर्ड पोस्चर और सस्टेन पोस्चर फॉर प्रोलॉन्ग ड्यूरेशन, ऑल दिस कैन कॉज डिस्कम्फर्ट विच कैन लीड टू मस्कुलर स्केलेटल डिसऑर्डर। अब नाम मस्कुलर स्केलेटल डिसऑर्डर है कि मसल एंड हमारे स्केलेटन जॉइंट्स इन्वॉल्व हो रहे, बट इसके साथ साथ हमारी नर्व्स भी इन्वॉल्व हो जाती हैं, वेसल्स भी इन्वॉल्व हो जाती हैं। ठीक है, तो मस्कुलर स्केलेटन में मोस्ट ऑफ आवर बॉडी स्पेशली मसल विद देयर ब्लड सप्लाई, नर्व सप्लाई एंड जॉइंट्स आर इन्वॉल्व। ये एक एग्जाम्पल है ऑकवर्ड और सस्टेन पोस्चर का। हियर वी कैन सी द लेडी, ओके, इसमें क्या है कि वो रीच कर रही है अपनी माउस और कीबोर्ड के लिए, ओके, तो इसमें क्या होता है उनको शोल्डर में डिस्टेंस पड़ेगा, सेकंड उनका आई में डिस्टेंस पड़ेगा एंड ऑल्सो दिस नेक एरिया, इट इज ऑल्सो अफेक्टेड इन दिस पोस्चर। सी दिस इज ऑल्सो अ नो-नो पोस्चर बिकॉज इसमें पेशेंट स्लॉट शिफ्ट कर रही है। ओके, एंड ड्यूरिंग दिस स्लॉट सिटिंग यहाँ जो लोअर स्पाइन होता है ये दिस इज मोस्ट अफेक्टेड एंड इन दिस पोस्चर वी कैन सी शोल्डर उनके अच्छे से रिलैक्स नहीं है, इट इज इन श्रगिंग पोस्चर, तो उनको बाद में शोल्डर के मस्कुलर स्केलेटल पेन या फिर इंजरीज हो सकती है। ऑल्सो रिपीटेशन ऑफ मूवमेंट, फॉर एग्जाम्पल किसी को माउस ज्यादा चलाना है, कीबोर्ड ज्यादा चलाना है, तो उससे क्या हो सकता है हमारे हाथ में क्लॉ हैंड्स हो सकता है, दिस डिफॉर्मिटी कैन ऑकर। ठीक है, तो इससे अच्छा है कि हम जो टैब होते हैं स्क्रॉल के, पेज अप पेज डाउन, वी कैन यूज दैट। ये यहाँ पे अगर स्ट्रेस होगा तो यहाँ पे एक मीडियम नर्व होती है, अगर ये गई आपकी तो आपके हाथों में झंझनाहट या सुन्नपन आने लगती है। ठीक है, दिस इज नोन एज कार्पल टनल सिंड्रोम एंड ऑल्सो ड्यूरिंग दिस कि इसके बीच में गैप होना जरूरी होता है क्योंकि ब्लड फ्लो और नर्व फ्लो इम्पोर्टेंट होता है हमारे लोअर लिम के लिए। एंड ऑल्सो वन मोर इम्पोर्टेंट थिंग, जब हम बैठते हैं ना, सो मेक श्योर कि हमारे जो दोनों फिट हैं इट शुड बी ऑन द ग्राउंड। ठीक है, जब भी हम बैठ रहे हैं तो हमारे फिट ऐसे ग्राउंड होने चाहिए। ठीक है, जो नी जॉइंट है, नी जॉइंट एंड हिप जॉइंट जो है दे शुड बी अलाइन, या तो उसके लेवल में होना चाहिए या तो थोड़ा नीचे चल जाता है, बट नी जॉइंट हमारे हिप जॉइंट से ऊपर नहीं होना चाहिए। ठीक है, दिस इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट ड्यूरिंग सिटिंग। ओके, सो फॉर इफ वी आर सिटिंग फॉर प्रोलॉन्ग ड्यूरेशन और हम कुछ काम कर रहे हैं इसमें, तो दीज आर द फोर एरिया ऑफ फोकस। फोर एरियाज ऑफ फोकस, फर्स्ट इज चेयर टू बॉडी, सेकेंड इज फीट टू फ्लोर, थर्ड इज हैंड टू कीबोर्ड एंड माउस, एंड फोर्थ एरिया ऑफ फोकस इज आई टू स्क्रीन। आई टू स्क्रीन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। इफ वी आर अ नॉन बाइफोकल यूजर, अगर हमको चश्मा नहीं लगा नॉन बाइफोकल यूजर, द अपर 1 to 2 इंच ऑफ
the monitor should correspond with our eye level. Okay, but if we are a bifocal user, then the our eye level should have to be above the level of monitor. Why? Because normally जो हमारी eye position होती है, जो normally resting position होती है eye की, it is in 15 to 20 degree downward gaze. ठीक है, तो आँख की पुतली रहती है, वो normally downward gaze में रहती है. So उसको maintain करने के लिए we have to have our eye level. If we are not using any bifocal lens, it should be at the level of eye. 1 to 2 inch of the screen should be at the level of our eye, and if you are using the bifocal lens, then the eye level should be above the level of the monitor. Okay, and the armrest should be at the same level of your keyboard. That is not important for you. And yeah, I also tell you that if you are working on keyboard and mouse, our wrist has to be keep in neutral position or in flat position. Okay. And one more important thing, I told you the ergonomic standing position, sitting position. Now during supine position, जब एकदम हम सो भी रहे, तो क्या कर सकते हैं हम? See, सोने के time क्या होता है कि जो हमारे normal curves होते हैं spine के, they are impacted. So during sleeping, हमें जो तकिया लेनी होती है, वो ना तो ज़्यादा पतली होनी चाहिए, ना तो ज़्यादा मोटी होनी चाहिए. Okay, it should be adequate. So that the normal curve of our neck, spine or cervical spine should be at its neutral position. Okay? And also during sleeping, एक तकिया हमको घुटने के नीचे भी रखना चाहिए. तो घुटने के नीचे अगर हम तकिया रख के सोएंगे, तो उससे हमारे जो normal lumbar spine होता है, उसमें भी strain कम पड़ता है. ठीक है? Normal तकिया की यही एक important चीज होती है कि जो ये हमारे सर्वाइकल स्पाइन के कर्व को मेंटेन करना. अगर हम सीधा सोने तो, अगर हम करवट में सोना पसंद करते हैं इन लैटरल पोजीशन, इन दिस केस आल्सो वी हैव टू यूज टू पिलो. वन पिलो शुड बी एट द लेवल दैट कि हमारे जो गर्दन और शोल्डर के बीच जो गैप है, इट शुड बी मेंटेन. ओके, एंड सेकंड पिलो दैट वी हैव टू बी कीप बिटवीन अवर नीज. ये दो इंपॉर्टेंट है कि जब भी अगर हम सो रहे हैं तो टू पिलोज लेके सोएं फॉर गुड, you know, sleeping in a good ergonomic position. Now I will like tell you about some pillows. Neuropathic pain होता है ना, they took a long time to go out. Okay, उनके लिए exact amount of medication हमको देने. अभी I'm sure आप pregabalin या gabapentin कुछ खा रहे होंगे, है ना? आप भी ले रहे हैं ना? बहुत ही easy pain intervention होता है हमारे लिए, and they are always done in image guided, be it ultrasound or fluoroscopic guidance. And because of that, इसकी safety profile बहुत अच्छी है हमारी interventions की. ठीक है? And what one should not do during acute pain. मैं कोई question पूछना था आप सबसे कि जब हमको acute pain हो रहा है तो हमें क्या क्या नहीं करना चाहिए? Exercise. Very good. Exercise नहीं करनी चाहिए. Second? Medicine. Self-medicate नहीं करना चाहिए. ठीक है? जैसे डॉक्टर योगेश ने ही बताया कि बहुत सारे ओवर द काउंटर ड्रग्स मिलते हैं, दैट हैज इफेक्ट ऑन द किडनी. ठीक है? जो नॉर्मल पेन किलर्स होती हैं, कॉम्बिफ्लेम हो गया या फिर ज़ेरोडॉल हो गया, साइक्लोफेनाक, डाइक्लोफेनाक, जो भी हो रहा है, दे हैव अ इफेक्ट ऑन आवर किडनी और लंगर. ठीक है? तो इसीलिए हमको एक ऐसी दवाई प्रिस्क्राइब करनी चाहिए जिससे पेशेंट का ना तो किडनी, लीवर और हार्ट किसी में भी इफेक्ट ना हो. ओके, थर्ड व्हाट वी शुड नॉट डू ड्यूरिंग एक्यूट पेन इज प्रोलॉन्ग इमोबिलाइजेशन, कि बैठ ही गए, चल ही नहीं रहे. ठीक है? इससे भी आपका पेन बढ़ता ही है. ठीक है? इनएक्टिविटी के कारण क्या होता है, मसल हमारी बनी है काम करने के लिए, हम मसल का यूज नहीं कर रहे हैं, वो अलग से ट्रॉपिड हो रही है, उसका अलग से पेन जनरेट हो रहा है. तो प्रोलॉन्ग इमोबिलाइजेशन इज अ नो नो ड्यूरिंग एक्यूट पेन. फोर्थ, कि पेन इग्नोर नहीं करना है आपको, कि ठीक है दवाई खाने से ठीक हो जा रहा है, फिर से आ जा रहा है. ठीक है? तो पेन अगर आपको प्रोलॉन्ग ड्यूरेशन के लिए है तो उसको इग्नोर ना करें. एंड फिफ्थ, एबनॉर्मल पोस्चर ना लें पेन ठीक करने के. ठीक है? किसी को बैक पेन बहुत समस्या दे रहा है एंड वो बस अपने स्ट्रेचिंग कर लेते हैं ऐसे ऐसे, ठीक है, कि उसे पेन रिलीफ हो जाएगा, तो वो भी नहीं करना है. ठीक है? एबनॉर्मल पोस्चर नहीं होना. तो दीज आर द फाइव थिंग्स दैट वी शुड नॉट डू ड्यूरिंग एक्यूट पेन. लेकिन आप सच्चे मन से अभी क्या बताएंगे, जॉइंट रिप्लेसमेंट शुड बी गोइंग फॉर एडवर्स स्टेज डिपेंडिंग ऑन द ऑस्टियोआर्थराइटिस स्टेज. वेरी वेल आंसर सर. कि चार स्टेज होते हैं, फर्स्ट टू स्टेज में वी गो फॉर कंजर्वेटिव एक्सरसाइज
एंड मेडिकेशन थर्ड स्टेज रहता है तो वी ट्राई फॉर सम इंजेक्शन रोड का डॉक्टर अगर उसके बाद भी हो रहा है एंड पेशेंट अगर कराना नहीं चाह रहा मान लीजिए रिप्लेसमेंट और करा नहीं सकता बिकॉज ऑफ ही हैज हार्ट कंडीशन और है विच डज नॉट अलाउ हिम टू अंडरगो यू नो टोटल नी रिप्लेसमेंट इवन फॉर दैट वी हैव सम इंटरवेंशन ओके नीडेड अभी क्या हो गया कि एक नया न्यू मॉडल इट इज आई दैट इज नोन एज रेडियो फ्रीक्वेंसी एबलेशन ठीक है इन विच व्हाट वी डू इज मैंने आपको बताया जहां भी पेन होता है इट इज कैरिड बाय नर्व एंड परसीव्ड इन ब्रेन तो जो भी नर्व्स इन्वॉल्व होती है ऑस्टियोआर्थराइटिस में वी टारगेट दोज नर्व क्योंकि उनमें सेंसरी स्टिमुलस करके देखते हैं पेशेंट को पूछते हैं कि आपको सेम टाइप का दर्द हो रहा है देन वी व्हाट वी डू इज वी क्रिएट अ लीजन अराउंड दैट नर्व वहां पे नर्व के अराउंड लीजन क्रिएट कर देते हैं तो जो उनको पेन होता था या सेंसेशन खत्म हो जाता है It does not treat the disease itself, but it treats the pain because of pain. जैसे root canal treatment. Yeah. सिद्धांत में जाता है. मतलब brain. उसे ना मतलब pain उसका relief हो जाता है. Pain नहीं feel. हाँ pain नहीं. नम कर देते हैं. See in my case I'm 72 now. So osteoarthritis has been there since like 25 years. This is very severe damage. But fortunately, because of my active lifestyle, I can walk 4-5 kilometers per day. Absolutely no problem. Listen, but the thing is that there are a lot of changes in my knees. And I'm 72 and I've got some little bit of heart problem. So at later stage, is it the right time to get it replaced or shall I wait? I think if you are able to perform activity, then you can wait. No, but if I reach 80 and then you will say that it cannot be done. माइक क्वेश्चन व्हाट इज द राइट टाइम अल्टीमेटली इट हैज टू बी गॉट डन देयर इज नो राइट टाइम फॉर इवन 90 प्लस पेशेंट आर अंडरगोइंग 50 प्लस पेशेंट आर अंडरगोइंग देयर इज नो राइट टाइम टू अंडरगो टीकेआर नो बिकॉज ऑफ हार्ट कंडीशन और सम अदर दिस थिंग इवन फॉर हार्ट कंडीशन अगर आपकी अगर हार्ट कंडीशन अच्छी है इजेक्शन फ्रैक्शन अगर आपका प्रिजर्व्ड है ओके सिर्फ एएफई है दैट कैन आल्सो बी मेंटेन विद ओरल मेडिकेशन then you can intervene agar aapko wo problem kar raha hai to नहीं प्रॉब्लम इन द सेंस आई कैन नॉट कंफर्टेबली वॉक ऑन द स्टेयर बट आई कैन वॉक 5 किलोमीटर नॉन स्टॉप नो प्रॉब्लम अगर आपको स्टेयर चलने में प्रॉब्लम आ रही है ना यार देन यू कैन अंडरगो ओके नहीं प्रॉब्लम नहीं है लेकिन डिस्कम्फर्ट है डिस्कम्फर्ट है ना तो इस कंडीशन में भी द अर्लियर द वी गो फॉर सर्जरी इज द बेटर राइट सो वी इन दिस एज इट इज इंपॉर्टेंट दैट वी डू नॉट फॉल और टाइम रहेगा एंड जैसे डीजनरेशन हमारी बॉडी में बढ़ते जाते हैं एज के साथ साथ तो और रिकवरी के चांस स्लो हो जाते सो फॉर दैट वी कैन डू कुछ होम में अरेंजमेंट चेंज कर सकते जैसे हम सीढ़ी चढ़ते हैं तो सीढ़ी के साइड में एक साइड रेल्स या हैंड रेल्स लगा सकते हैं सेकेंड अगर कार्पेट पीछे है तो कार्पेट में कहीं पर आपके कल्टर्स होते हैं बुरा वगैरह तो वहां फंसे गिरने के चांस होते हैं तो सेकेंड वी कैन यूज नॉन स्लीप मैट्स ओके एंड वी हैव टू मेक आइटम एक्सेसिबल को बहुत दूर नहीं रखनी जो हमारी इम्पोर्टेंट चीज होती है प्लस वी हैव टू इम्प्रूव द लाइटिंग ऑफ द हाउस ठीक है अंधेरे में गिरने के चांस ऑब्वियसली ज्यादा होते हैं ठीक है एंड वॉट वी कैन डू इज फॉर अवर सेल्फ इज वी कैन वेयर अ गुड फिटिंग शूज ढीले शूज पहन के या फिर ढीले स्लीपर पहन के भी गिरने के चांस होते हैं ओके और शूज या स्लीपर जो भी फुटवेयर होते हैं दैट हैज टू बी रिप्लेस्ड ओके जाते की जाती है उसमें भी फिसलने के चांस ज्यादा होते हैं सेकेंड वी हैव टू रिव्यू आवर मेडिकेशन विद द डॉक्टर थर्ड वी हैव टू यूज द एड्स बीट विजुअल और हियरिंग एड्स ओके फोर्थ वी हैव टू एक्सरसाइज रेगुलरली सो दीज आर द सम ऑफ द पर्सनल स्टेप दैट वी कैन डू टू प्रिवेंट फॉल अच्छा अगर हम कभी गिर भी गए तो फिर व्हाट वी कैन डू नहीं कंडीशन होती है जैसे हम अगर गिर गए ठीक है बहुत ज्यादा जोर लगी हम हिल भी नहीं पा रहे इन दिस कंडीशन फर्स्ट थिंग इज कॉल फॉर हेल्प ठीक है अगर मूवमेंट में दिक्कत आ रही है गिर गए पेन बहुत ज्यादा है खुद ना उठे ठीक है अगर आप देख रहे हैं कि लिम्ब चल पा रहे हैं थोड़ा बहुत है तो ठीक बट अगर हिल नहीं पा रहा है वो लिम्ब और बहुत ज्यादा दर्द है तो ऑलवेज कॉल फॉर हेल्प ओके एंड अगर हम गिर गया और पता चला कि हमारे मूवमेंट हो पा रहे हैं थोड़े बहुत थोड़ा सा ही चोट लगी जा रही तो ऑलवेज ट्राई टू गेट अप विद द सपोर्ट ठीक है क्रॉल थोड़ा सा झुक के जाए सीढ़ी या फिर चेयर तक पहुंचे चेयर का सहारा लें फिर उठे अगर घर में कोई नहीं है तो ओके ऑलवेज कॉल फॉर हेल्प इज द बेस्ट थिंग
ठीक है, गेटिंग अप फ्रॉम फॉल इट इज इम्पोर्टेंट, ठीक है, अगर हम गिर गए मान लीजिए, सो वॉट वी हैव टू डू ड्यूरिंग दैट टाइम, एक बार अचानक से ना उठे, असेस कर ले कि जॉइंट्स में मूवमेंट है, पेन कहीं है कि नहीं, ब्लीडिंग कहीं है कि नहीं, वी हैव टू असेस दिस. उसके बाद वी हैव टू टर्न, ओके टर्न, देन इफ वी कैन क्रॉल वी कैन हैव टू गो टू द चेयर और समथिंग दैट इज स्टैग्नेंट, उसका सहारा लें, ठीक है, उसके बाद स्लोली राइज होके फिर सिट करें, ठीक है, दिस इज अ इम्पॉर्टेंट थिंग. देखिए पेन तो हर कोई ट्रीट करता है, बीट ऑर्थो न्यूरो और आपके कोई भी फिजिशियन भी हो, फिजिशियन मेडिसिन वाले सर्जरी वाले सब पेन पेशेंट के, व्हाट वी डू इज वी प्रोवाइड राइट कॉम्बिनेशन ऑफ एनर्जेटिक फॉर राइट पेन. फर्स्ट वी असेस द पेन, नो द कॉज ऑफ द पेन, एंड देन वी डू द इंटरवेंशन, एंड देन वी प्रिस्क्राइब मेडिकेशन, देन वी डू एप्रोप्रिएट इंटरवेंशन और मिप्सी, मिनिमली इनवेसिव स्पाइनल पेन इंटरवेंशन, जिसमें नर्व ब्लॉक हो गया है, RFA हो गया है, ऑल्सो देयर इज क्रायोथेरेपी, जिसमें हम जो नर्व्स होती है ना उसके पास जाके एक लीजन बनाते हैं, दैट इज कोल्ड लीजन, जिसको क्रायोथेरेपी बोलते हैं. प्लस इसके अलावा एंडोस्कोपिक डिसेक्टोमी एंड वर्टिब्रोप्लास्टी इज ऑल्सो थिंग. वी ऑल्सो गिव पेशेंट द रियलिस्टिक होप, जिसमें हम आपको दर्द हो रहा है, 5 साल से दर्द है, हम आपको ये नहीं बोलेंगे कि आपका दर्द ठीक होता है, क्योंकि जो जितना लंबा दर्द होता है ना, इट टेक उतना अमाउंट टू बी क्योर आप ठीक होने के लिए, ठीक है. ज्यादा क्रॉनिक पेन हो गया, 10 साल का दर्द 10 मिनट में नहीं जाता है. उसका टाइम भी उतना ही होता है जितना RFA का होता है, ठीक है. कूल RFA होती है जिसमें हम थोड़ा बड़ा लीजन बनाते हैं, उसका टाइम ज्यादा होता है. कन्वेंशनल RF होता है जिसका थोड़ा टाइम कम होता है, 6 to 9 months, 9 to 12 months. And also we prescribe preemptive antiemetics and laxative. It is important क्योंकि जो भी pain killer होती है ना, most of them are constipating. तो ये important होता है कि उनके साथ ये हम prescribe करें. Okay, so these are some of the intervention. जैसे tail bone pain हो गया, तो उसके लिए देख रहे हैं आप, हमें X-ray under X-ray vision. यहाँ पे जो एक nerve होती है, ganglion होता है, ganglion पर उसको block करते हैं. This is for intractable or cancer pain, जिनको upper abdomen के cancer है, जैसे कि पेशेंट को पेंट्रियास कैंसर हो गया या गॉल ब्लैडर कैंसर हो गया, उनको अपर एब्डोमेन पेन बहुत ज्यादा होता है. तो व्हाट वी डू इज वी यहाँ पे जो ये वर्टिब्रल बॉडी होती है ना, इसके आसपास प्लेक्सिस होते हैं, प्लेक्सिस मतलब नस का गुच्छा, ठीक है. तो व्हाट वी डू अंडर फ्लोरोस्कोपिक विजन, हम उसको ट्रेस करते हैं और उनको ब्लॉक कर देते हैं, तो उससे उनका पेन रिलीफ बहुत अच्छा हो जाता है. पेन मतलब जैसे 9 out of 10 बता रहा है वो पेन, तो उसका पेन 3 out of 10 हो जाएगा, 2 out of 10 हो जाएगा. प्लस उसकी जो मेडिकेशन है उसको बहुत ज्यादा लेनी पड़ रही थी, जिससे जो साइड इफेक्ट पूरा था, तो मेडिकेशन की अमाउंट भी कम हो जाएगी. नंबर सिंकटेक्टोमी, जिसमें हम क्या करते हैं, जैसे पेशेंट आते हैं जिनको पैरों में गैंग्रीन हो गया, उसके कारण भी दर्द हो रहा है उसको, ठीक है, तो ये करते हैं हम उसमें नंबर सिंकटेक्टोमी. दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ सर्वाइकल पेन, जिसको गर्दन का दर्द है, हाथों में दर्द जा रहा है, सर्वाइकल डिस्क बल्ज हो गई है, नसों का दर्द हो रहा है. तो व्हाट वी डू इज अंडर फ्लोरोस्कोपी, जैसे ये देखिए यहाँ पे हम उसके नसों को यहाँ पे लाके फिर ब्लॉक करते हैं. दिस इज ऑल्सो फॉर थर्ड हॉस्पिटल नेरलजी, अगर पीछे हेडेक होता है किसी को, रिलीफ नहीं मिल रहा उसमें भी. एंड ये सब प्रोसीजर जो हम करते हैं, दिस वी डू ओनली इन 10% ऑफ आवर पेशेंट, ठीक है. एक्सरसाइज प्रिवेंशन मेडिकेशन से 90% ऑफ पेशेंट गेट्स क्योर, ये सब इंटरवेंशन रेस्ट ऑफ द 10% के लिए. दिस इज ऑल्सो अ वेरी गुड प्रोसीजर दैट वी हैव डन हियर इज ऑफ ट्राइजेमिनल न्यूरेलजिया. ट्राइजेमिनल न्यूरेलजिया क्या होता है कि फिफ्थ नर्व जो आती है वो यहाँ से सप्लाई करती है, ओके, और वहाँ बहुत करंट सब पेन होता है. दिस डिजीज इज नोन एज सुसाइडल डिजीज, तेज दर्द होता है कि पेशेंट सुसाइड कर लेते हैं. एंड बाय दिस प्रोसीजर उसका पेन इतना अच्छा रिलीफ हुआ था दैट ही वॉज एबल टू गो बैक टू हिज जॉब, उसने जॉब से छुट्टी ले ली थी इस पेन के कारण. तो ये भी बहुत सिंपल प्रोसीजर होता है, वी डू अ लीजनिंग, जो RFA बता रहा था ना वही लीजनिंग करते हैं. दिस इज फॉर फेसेट जॉइंट. सी यू हैव सम पिक्चर्स बिफोर लीजनिंग एब्ल्यूशन और आफ्टर एब्ल्यूशन. या आई हैव अ वीडियो, आई विल शो यू, ओके, नॉट इन दिस, आई विल शो इन माय फोन. सो दिस इज, सी व्हाट वी डू इज, जो लोअर बैक पेन होते हैं इसमें बहुत सारे पेन होते हैं, इंटरवर्टिब्रल डिस्क हो गई, बोन हो गया, उसके साथ साथ जो जॉइंट्स होते हैं छोटे छोटे जिनको फेसेट जॉइंट बोलते हैं वो हो गए, फिर यहाँ की मसल्स हो गई, ठीक है, तो बहुत सारे पेन जनरेटर होते हैं यहाँ पे.
सो उसका इवेल्युएशन और पेन जनरेटर को पहचानना बहुत जरूरी होता है. दैट व्हाट वी डू इन पेन मेडिसिन. सो ये पेशेंट आई थी, इनके पास भी बहुत सारा पेन हो रहा था. उनको शियाटिका नहीं था जो पेन नीचे जा रहा था, बस यही होता था और उनको करवट लेने में दर्द होता था. सो व्हाट वी डू इज वी डू अ डायग्नोस्टिक ड्रॉप. कि डायग्नोस्टिक भी यही इसलिए होते हैं पेन प्रोसीजर कि हम जब इंजेक्शन लगाते हैं और पेन रिलीफ हो गया तो दो पर्पज हो गए कि डायग्नोसिस भी बन गई कि यही कारण था दर्द का, इससे आपको पेन रिलीफ हो गया एंड थेरेप्यूटिक भी हो गई कि पेशेंट को लंबा आराम मिल गया. डॉक्टर साहब ज्यादातर क्या फिर ऑर्थोपेडिक डॉक्टर्स ही पेन मैनेजमेंट में आते हैं? नो, इट इज अ सुपर स्पेशलिटी ब्रांच फॉर एनेस्थीसियोलॉजिस्ट. ठीक है, क्योंकि जो भी हम लंबर पंक्चर एंड ऑल करते हैं वो एनेस्थीसिया में सीखते हैं. अभी सिर्फ जो पेन की डीएम होने लगी है वो सिर्फ एक ही जगह हो रही है, एम्स ऋषिकेश में. इट इज नॉट इवन इन एम्स दिल्ली. आई एम द सेकेंड बैच. तो दिस इज फॉर सैक्रोइलियाक पेन जिसमें हम जो ये रीढ़ की हड्डी और ये कूल्हे की हड्डी के बीच में जोड़ होता है उसका भी पेन होता है. सो वी डू इंटरवेंशन एंड ऑल्सो इंटर आर्टिकुलर इंजेक्शन आर कॉमन. नाउ व्हाट इज पैलिएटिव मेडिसिन. सो पैलिएटिव मेडिसिन तो ब्रीथ मैंने आपको दिया था दैट इट इज अ लेयर ऑफ केयर. ठीक है, वॉट हैपन्स कि ड्यूरिंग द टाइम ऑफ डायग्नोसिस इवन जैसे पेशेंट को अगर कैंसर है, ठीक है, ड्यूरिंग द टाइम ऑफ डायग्नोसिंग एंड टेलिंग द पेशेंट आवर केयर स्टार्ट. एंड जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाते हैं जो डिसीज डायरेक्टिव थेरेपी होती है, बीट सर्जरी, कीमोथेरेपी, रेडिएशन थेरेपी, उससे भी पेशेंट ठीक नहीं हो रहा है तो उनका जो स्पेक्ट्रम होता है दैट गोज ऑन डिक्रीजिंग एंड द स्पेक्ट्रम ऑफ पैलिएटिव केयर इज गोज ऑन इंक्रीजिंग. सो वी प्रोवाइड सपोर्टिव केयर and also in that we do palliative care. These are all same thing and plus also during the end of life. Okay, kisi patient ko cancer ho gaya, not responding even to the various therapy, uske baad bhi patient ko hum kuch kar sakte hain. Theek hai, hum disease directed therapy nahi de sakte unko, but what we can do is jo disease ke karan symptom aa rahe hain jaise fever, pain, nausea, vomiting, diarrhea, restlessness, breathlessness, all these symptoms are 70-80% manageable with good palliative care. Okay, and that's why we do. And also we also go for end of life care and hospice care in which we make sure that the patient who is suffering so much must have a very dignified death. Okay, जैसे birth एक natural process होता है, वैसे death भी एक natural process होती है. ठीक है, and बहुत सारे patient जो रहते हैं उनके लिए ये topic बहुत ही sensitive हो जाता है. ओके, ऑलमोस्ट थिंक कि आगे क्या होगा मेरे जाने के बाद. सो वी मेक श्योर विद पेशेंट एज वेल एज विद फैमिली वी डिक्लेयर अ गोल ऑफ केयर कि हम आपका क्या गोल करना चाहते हैं. मतलब कि आपको आगे डिसीज डायरेक्टिव थेरेपी करानी है या फिर आपको कंफर्ट केयर चाहिए. ठीक है, वी प्रोवाइड कंफर्ट केयर. देन वी गो फॉर व्हाट इन केस ऑफ क्राइसिस कि अगर घर में ब्लड प्रेशर, हार्ट रेट अनाल कम हो रहा है तो उसको कैसे मैनेज करना है. And also we decide the place of care, कि आपको घर में चाहिए या हॉस्पिटल में चाहिए. In hospice care का what is the average? Various techniques to improve the comfort and sense of well-being in patients who's dying. And also we provide care for the caregivers as well. You know, बहुत सारे patient जो रहते हैं वो खुद ही patient के caregiver होते हैं, वो खुद ही deal कर रहे होते हैं physically and all. तो वो इतने exhausted हो जाते हैं कि वो patient के लिए emotionally available नहीं रहते during last. So this thing all we deal in our palliative care setting. Also we provide psychological support and we do advanced care planning. So this is the complete care circle that we provide under palliative medicine. We do psychological support, pain management, hospice home care, then also grief and bereavement support, nutritional support, distressing symptoms management, as well as the empathetic communication with family, patient and other caregivers, and also support of a caregiver. So these are some of the examples that our team has done with at various hospice center as well as in our center. So for take home message, pain relief is your right and it is a basic human right. We do not have to accept pain as a part of our life. Okay, even in this age. बहुत सारे लोग ये सोच जाते हैं कि ये तो एज के साथ होने वाला पेन है, ये रह गई. नो, इट इज नॉट दैट. मोस्ट पेन आर मैनेजेबल एट लीस्ट 70-80%. वी हैव टू गिव रियलिस्टिक होप फॉर दैट. वी हैव टू एक्सरसाइज रेगुलरली, वॉच फॉर द रिफ्लेक्स साइंस. एंड आवर सीनियर्स, दे ऑल डिजर्व टू लिव एक्टिव लाइफ
and a pain-free life. And also, pain is a complex system. It itself is a disease now. Okay, hence it has to be managed by the specialist. And for palliative care, we have to make sure that our till last breath we have to live well and we have to have a dignified death. Thank you. This is our pain helpline number. Thank you. Doctor, aap is department se last slide and once again I would request everybody to clapping for such a good design. Thank you very much, and as my appreciation I would request our lady mama who has been regularly coming. Yeah, please ma'am, I am not remembering the name. Mrs. Puri. But, yes, Mrs. Puri, that's correct. They have been our regular, she makes it right from Delhi to this place. Please.